हर जंगल की हवा, हर पता, हर रास्ता अपनी एक चुप सी कहानी समेट कर रखा है। उसी जंगल के दिल में सुनहरे सूरज की रोशनी से चमकता एक फूलों भरा पेड़ था, जहाँ रहती थी एक नन्ही, मासूम और खूबसूरत चिड़िया टुनी। टुनी की आवाज सुबह की पहली किरण जैसी थी। जंगल की नींद उसकी चहचहाट से ही खुलती थी। फूल उसके लिए खिल जाते और आसमान उससे देखकर मुस्कुराता। टुनी का सबसे करीबी दोस्त था गोलू, एक गोल मटोल, हमेशा खुश रहने वाला तोता, जिसकी हंसी घंटी की तरह लगी थी। दोनों हवा में उड़ते, नदी के पानी को छिड़कते, बादलों को छूते और शाम होने तक जंगल को रंगों से भर देते। उनकी दोस्ती पूरे जंगल में मशहूर थी। फिर एक दिन सुबह टुनी ने गीत गाया, पर गोलू नहीं आया। शाम तक टुनी इंतजार करती रही। पहली बार उसने अपने दिल में खामोशी महसूस की। उसे डर हुआ कि शायद गोलू किसी मुसीबत में हो। अगली सुबह टुनी आसमान में उड़ी। उसने नदी से पूछा, खेत से पूछा, बुलबुल, गिलहरी, कौवे से पूछा, पर किसी को कुछ नहीं पता था। जंगल पहली बार अनजाना लगने लगा। टुनी ने डिसाइड किया कि वो जंगल के उस हिस्से में जाएगी जहाँ सब जाने से डरते थे। वहाँ कांटे थे, अंधेरा था, सन्नाटा था, जैसे हवा भी सांस रोक कर बैठी हो। टुनी का दिल जोर से धड़का, पर दोस्ती डर से बड़ी थी। जमीन पर एक हरा मुलायम पंख पड़ा था, बिल्कुल गोलू जैसा। टुनी की सांसें रुकी। अगर पंख यहाँ था तो गोलू भी यहीं होगा। तभी एक कमजोर सी आवाज सुनाई दी, टुनी। गोलू झाड़ी में फंसा हुआ था, जख्मी और अकेला। उसके आसपास एक भूखी लोमड़ी घूम रही थी। टुनी एक पल के लिए डर गई, पर फिर उसने हिम्मत जुटाई। उसने जोर से चिल्लाया, पत्ते हिलाए, शोर मचाया। आवाज पूरे जंगल में फैल गई। बुलबुल, मैना, कबूतर, तितर, सब पक्षी आ गए। उन्होंने मिलकर जोर से आवाज लगाई। लोमड़ी डर कर भाग गई। टुनी ने गोलू को प्यार से संभाला, उसके जख्म साफ किए, उसे गर्म रखा। गोलू ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, मुझे पता था तुम जरूर आओगी। सब पक्षियों ने मिलकर गोलू को घर तक पहुंचाया, उसका घोंसला ठीक किया, उसे दाना खिलाया। जंगल खामोश था, पर वहाँ दोस्ती की धड़कन सुनाई दे रही थी। दोस्ती सिर्फ हंसी और आसान पलों का नाम नहीं होती। सच्चा दोस्त वो होता है जो डर के बावजूद साथ आए और कह दे, तुम अकेले नहीं हो। गोलू खो गया था, पर टुनी ने उसे वापस पा लिया, अपनी हिम्मत, वफादारी और दोस्ती से। सच्ची दोस्ती कभी खो नहीं जाती, वो बस कभी कभी परीक्षा लेती है।